नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है बढ़िया होंगे। मेरा नाम है प्रज्वल प्रैक्स। आज मैं आप लोगों को एक्वेरियम के एयर पंप को रिपेयर करना सिखाऊंगा और उसके अंदर जो मैल कचरा फंस जाता है उसको क्लीन करना सिखाऊंगा। आपने कई बार देखा होगा आपका एयर पंप कुछ दिनों बाद अजीब सी आवाज़ करने लगता है और उससे एयर आना बंद हो जाती है। तो आइए देखते हैं। ये मेरा कुछ दिन पुराना एयर पंप है। इसकी नली मैं एक्वेरियम में डालूंगा और देखते हैं ये चलता है कि नहीं। ये देखिए, मैंने इसको ऑन किया। ये देखिए, इसमें से कोई बबल नहीं निकल रहा, यानी कि ये काम नहीं कर रहा है। चलिए इसको रिपेयर करते हैं। चलिए शुरू करते हैं।